आज ना ये मीट मसाला वाले नूडल्स मंगवाए थे। मैंने सोचा कि चलो आप लोगों के साथ रिव्यू भी शेयर कर देती हूँ और ये कैसे बनेंगे। मुझे देखने में तो इतने टेस्टी लग रहे थे, तो जल्दी से मैंने भी इनको ना बनाने के लिए ना पैन में डाल दिया। धुएँ को इग्नोर कीजिएगा क्योंकि वीडियो आजकल सर्दियाँ हैं तो हर जगह मतलब वीडियो रिकॉर्ड करते खाने का अगर कुछ भी रिकॉर्ड करें ना, तो अगर तो वो ठंडा हो जाए तो फिर ठीक है, लेकिन इतना उसका ना वो धुआँ निकलना शुरू हो जाता है ना। इसके अंदर से मसाला निकला था जिसको ना मैंने इसको बनाने का या तो मुझे तरीका नहीं आया, या फिर अगर किसी ने मेरी तरह ये ट्राई किया है तो मुझे लाजमी कमेंट करिएगा। इसका जो मीट मसाला है ना, उसको मैंने नूडल्स बॉईल करने के बाद ना इसके अंदर जैसे दूसरे हम नूडल्स शामिल करते हैं ना, 2 साशे में था, एक छोटा और एक बड़ा। दोनों को मुझे लगता है थोड़ा स्पाइसी और एक्स्ट्रा स्पाइसी वाला सीन था, और दोनों को ना उसके अंदर शामिल कर दिया। शामिल करने का ये हुआ कि इतने बकवास टेस्टलेस ये बने थे ना। मेरे कहने पे आप लोग को अगर ये कोई फ्री में भी दे ना तो वो तब भी ना खाइएगा। सुबह मॉर्निंग में उठ के मैंने इनको मुर्गियों को डाला तो मुर्गियाँ भी मेरी कह रही थी कि बाजी इन्ना दर स्वाद कोई नहीं, तेसी कोई नहीं खाना। खैर उन्होंने भी नहीं खाए, मुर्गियों ने भी नहीं खाए, मेरे इसी तरह जाएंगे 90 रुपये जाएंगे। अभी 90 रुपये का पैकेट मेरे पास पड़ा हुआ है। किसी को इसकी अच्छी रेसिपी आती है तो मुझे साथ लाजमी कमेंट में शेयर करिएगा, मैं वो ट्राई करूँ।